एग्जामिनेशन का थर्ड पार्ट है परकशन। पेशेंट से हमने कॉन्सेंट वगैरह सब कुछ लिया हुआ है, वैसे ही है। उसके बाद एक्सपोजर हुआ हुआ है। अब हमने परकशन करनी है। परकशन का मतलब है हमने ना साउंड सुननी है। किस तरह करना है कि हमने अपने जो मिडिल फिंगर का मिडिल फैलिंग्स है उस पर अपने दूसरे हाथ से यू हिट करना है और रिस्ट मूवमेंट होनी चाहिए इस जॉइंट पे, ना कि यू पूरा हाथ। तो क्या करना है हमने यू करना है। अब जो पॉइंट्स ऑफ परकशन फॉर रेस्पिरेटरी, हार्ट के लिए परकशन नहीं होती। हम अभी क्या कर रहे हैं, रेस्पिरेटरी की परकशन। आ जाओ। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका करने लगा हूँ, ठीक है। आपको कहीं दर्द तो नहीं होता? नहीं। सबसे पहले हमने रखना है ये क्लेविकल के ऊपर, बिल्कुल क्लेविकल के ऊपर। 1 बायलैटरल करना है। उसके बाद क्लेविकल के नीचे जो ग्रूव होता है डेल्टो पेक्टोरल। फिर हमने रखना है थर्ड या फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस पे। फिर हमने रखना है बिल्कुल तकरीबन निपल के साथ, ठीक है। फिर हमने करना है यहां पे 6th। फिर हमने 7th करना है सब कोस्टल रीजन में लिवर के लिए और इस साइड पे। ये एंटीरियरली हो गई। क्या आप आगे झुक सकते हैं और हाथ अपने कंधों पे रख लीजिए। पोस्टीरियरली हमने ये स्कैपुला के जो रीजन बन रहा है ना, इसके अंदर अंदर करना है। शुक्रिया। अब हमने करनी है ऑस्कल्टेशन। ऑस्कल्टेशन के लिए वी यूज आवर स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप का ये लिसनिंग रीजन होता है, ये डायफ्राम है और ये बेल है। तो हमने पहले इसके जो ईयर्स है ना, बनी ईयर्स कहते हैं इनको, ये बाहर की तरफ होने चाहिए। ये हमने कान में लगाना है। उसके बाद इसको टैप करके चेक करना है कि ये डायफ्राम पे ऑन है या बेल पे। टैप करने पे अगर आपको आवाज़ आए तो मतलब है डायफ्राम पे है और ऐसे ही होना चाहिए। ये किया। इसका जो अच्छा तरीका है ये कि आप इसको यू होल्ड करें विद योर 2 फिंगर्स। मैंने आपको आपके छाती को सुनना है अपने स्टेप से। क्या मुझे इजाज़त है? जी शुक्रिया। अब हमने क्या करना है, इसकी पहले हम हार्ट के करेंगे। ऑस्कल्टेशन ऑफ हार्ट साउंड्स। देयर आर 4 हार्ट साउंड्स। वो हम किस तरह ऑस्कल्टेट कर सकते हैं। सबसे पहली है हमारे पास एओर्टिक। वो किस तरह है, हमने पहले ढूंढना है एक्सपोजर हुआ है, ठीक है। हमने स्टर्नल एंगल ढूंढा, उससे हमने सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस ढूंढी, जो कि लेफ्ट साइड पे सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस है, उस पर हम हार्ट साउंड सुनेंगे। दैट इज ये स्टर्नल एंगल, इससे सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस। 5 से 10 सेकंड लाजमी सुनना है। एओर्टिक। और उसी की हम लेफ्ट साइड पे चले जाए तो पल्मोनिक। राइट साइड में एओर्टिक, लेफ्ट साइड में पल्मोनिक। आप थर्ड से फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस पे आ गए। फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस पे ही राइट स्टर्नल बॉर्डर पे हमने सुननी है ट्राइकस्पिड। फिर हमने फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस पे आना है मिड क्लेविकुलर लाइन। ये हमने सुनी है 10 से 15 सेकंड के लिए, दैट इज माइट्रल। शुक्रिया। My patient Ibrahim, age 22, lying comfortably at an angle of 45 degree, exposed to the umbilicus, ठीक है। On palpation of the, on percussion of the chest, there were no abnormal phonication या percussion sound. It was bilaterally normal, anteriorly and posteriorly. Coming to auscultation, the heart sounds aortic, pulmonary, tricuspid and mitral were normal with no added heart sounds. Thank you.